हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे मिनी ब्लॉग पे। तो आज हमारे पास आया है एक बजट फ्रेंडली पीसी बिल्ड का ऑर्डर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसमें लगाया गया है इंटेल i5 4th जनरेशन का प्रोसेसर, 8 GB रैम विद 256 SSD NVMe सुपर फास्ट स्टोरेज और डुअल बैंड वाईफाई, ताकि इंटरनेट चले सुपर फास्ट। हर पार्ट को केयरफुली इंस्टॉल करके हम बना रहे हैं एक परफेक्ट सेटअप। स्टूडेंट, ऑनलाइन क्लासेस और ऑफिस वर्क के लिए बेस्ट। अगर आपको भी चाहिए बजट में पावरफुल पीसी तो लकड़ा कंप्यूटर से कांटेक्ट करें। तो इसे हम परफेक्टली पैकअप करके फुल सेटअप रेडी हो गया। बस आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट न्यू मिनी ब्लॉग पे।